गुण नहीं तो रूप व्यर्थ, भूख नहीं तो भोजन व्यर्थ, सदुपयोग नहीं तो धन व्यर्थ, साहस नहीं तो तलवार व्यर्थ, परोपकार नहीं तो मनुष्य व्यर्थ, श्रद्धा नहीं तो पूजा व्यर्थ, अर्थ नहीं तो शब्द व्यर्थ, प्रेम नहीं तो जीवन व्यर्थ, बुद्धि नहीं तो ज्ञान व्यर्थ, और विनम्रता नहीं तो विद्या व्यर्थ। सच कहूं तो मुझे आप पर क्रोध नहीं, दया आ रही है, क्योंकि एक अहंकारी से बड़ा मूर्ख इस पूरे संसार में और कोई नहीं होता। प्रतिभा और अहंकार साथ में कभी रह ही नहीं सकते, और खोखली प्रतिभाएं सदैव तेज हवाएं उड़ाकर ले जाती हैं चित्रकार महोदय। इसलिए यदि उसकी नेमत चाहिए तो स्वयं को निर्मल रखिए, क्योंकि कटोरे तो वही भरे जाते हैं जो खाली होते हैं।